क्या आप जानते हैं कि जब भी बिजली कड़कती है तो पहले लाइट नीचे आती है और फिर कड़कने की आवाज़? क्या आपको पता है कि आखिर ऐसा क्यों होता है? दरअसल इसके पीछे एक साइंटिफिक रीज़न है। चूँकि एयर में लाइट की स्पीड साउंड के स्पीड से ज़्यादा होती है, इसलिए लाइट पहले पहुँचता है। लाइट की स्पीड हवा में 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड होता है, वही साउंड की स्पीड 343 मीटर पर सेकेंड होता है। इसलिए अक्सर बारिश के दिनों में बिजली कड़कने पर हमें लाइट पहले दिखाई देती है और फिर जाकर साउंड सुनाई देती है।